मेरे पास आया हुआ एक चैनसो मशीन। इस चैनसो मशीन का ये हेड पिस्टन ख़त्म है। ये न्यू हेड पिस्टन डलाएगा, नरल पिस्टन न्यू डलाएगा, ये देख सकते हैं। और इसका जो है ये भीतर का ये बैरिंग भी ख़त्म हो गया है। ये बैरिंग भी चेंज होगा। ये पूरा मशीन अभी खुल के आप मेरे वीडियो में बने रहें। इसका बैरिंग चेंज करने के लिए सीखना चाहते हैं तो मेरे वीडियो में बने रहें। छोटा सा लॉक है, ये लॉक को ध्यान से रखें। टूटा हुआ ये बैरिंग चेंज करने के लिए इतना मेहनत करना पड़ा। कैसे दबा चल देख सकते हैं ये पुराना बैरिंग कैसे चूर हो चुका था। न्यू बैरिंग डला रहा है ये।
Okay.